मालकिन काम पर जाने से पहले अपने गोल्डन रिट्रीवर दाजवांग को नवजात बच्चे की देखभाल के लिए छोड़ जाती है। दाजवांग बच्चे को दूध पिलाकर और सुलाकर उसकी देखभाल करता है और फिर अपनी थकी हुई मालकिन के लिए समुद्र तट से ताजी झींगे लॉबस्टर पकड़कर लाता है और उन्हें पकाकर एक शानदार डिनर तैयार करता है। मालकिन वापस आकर बच्चे को सुरक्षित और सोता हुआ देखकर बहुत खुश होती है और दाजवांग के बनाए हुए स्वादिष्ट खाने का आनंद लेती है और उसकी दोहरी जिम्मेदारी बच्चे की देखभाल और खाना बनाना निभाने के लिए उसकी तारीफ करती है।